फाइनली 20 अगस्त को डॉक्स कॉइन का एयर ड्रॉप आपको मिलेगा एंड 42.2 मिलियन लोगों में इसको डिस्ट्रीब्यूट करा जाएगा। कितना एयर ड्रॉप आपको मिलेगा एंड कैसे उसको क्लेम करना है, आइए जानते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि आपको कितने डॉक्स कॉइन मिलेंगे एंड उनसे कितना पैसा आप कमा पाओगे। तो जो टोटल डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे करा जा रहा है वो 400 बिलियन कॉइन्स का यहाँ पे करा जा रहा है, जिसमें से मान लेते हैं कि आपको 1 लाख टोकन मिलते हैं। अब जो यहाँ पे लिस्टिंग प्राइस है डॉक्स कॉइन का वो अभी कंफर्म नहीं हुआ है, बट हम लोग एज्यूम कर लेते हैं जो प्री लिस्टिंग प्राइस था उससे ज्यादा ही हमें यहाँ पे लिस्टिंग प्राइस देखने को मिलेगा, यानी कि ऑलमोस्ट 0.15 पैसे के आसपास हमें लिस्टिंग प्राइस देखने को मिलेगा। अब अगर आपके पास 1 लाख कॉइन है और लिस्टिंग प्राइस 0.15 पैसा होता है आईएनआर में, तो ऑलमोस्ट 15,000 रुपए आप डॉक्स कॉइन के एयर ड्रॉप से कमा लोगे। बात करें इसको विड्रॉल या क्लेम कैसे करना है, तो सेंट्रलाइज एक्सचेंज पे जैसे कि आप पढ़ सकते हो 16 अगस्त से आप क्लेम करना स्टार्ट कर दोगे। अभी तो ऑप्शन नहीं आया, बट मे भी हमें कल परसों में देखने को मिल जाए। दूसरा तरीका, अगर आप यहाँ अपने टोन कीपर